2001 में केरल के पर क्या वो सच में खून था? सुबह लोग उठे और देखा पूरा इलाका लाल पानी से भर गया। कपड़े, रोड, दीवार सब कुछ ऐसा हो गया जैसे खून से नहाए हो। लोग डर गए, ये कुदरत का संकेत है या और कुछ। साइंटिस्ट ने पानी की जांच की, ना तो इसमें खून था, ना तो मिट्टी, ना तो जंग। मिले सिर्फ लाखों के कण, जो असल में एल्गी के स्पोर्स थे। मतलब ये लाल रंग आया था एक माइक्रोस्कोपिक पौधा टेल्टोपोनिया से। कुछ ने कहा यह आसमान में उड़कर बादलों तक पहुंच गया। कुछ लोग आज भी हैरान हैं कि ये चीज वहां तक पहुंची कैसे। 2001 की केरल की रेड रेन आज भी लोगों को हैरान करती है।